7 दिन हो गया है। आगे से लेट जाएंगे। ड्राइविंग कैसे लग रही है? कैसे लग रही बहुत है? बहुत बहुत अच्छा ट्रेनिंग दे रहे हैं। ठीक है, आइए। मैं बहुत खुश हूँ। ठीक है, मैं सोच नहीं रहा था कि मैं कभी गाड़ी चलाता हूँ। आप जो है कॉन्फिडेंस भी है